Entertainment are celebrating the launch of our new music video, Mere Sanam. Can we have a round of applause for all the hard work, for all the efforts, for this amazing album which we are going to be revealing to you in a short while from now? Thank you once again. I first request over here the producer of this album to please join us, Mr. Ayub Qureshi. Inka swagat zordar taaliyon se kare everybody. Thank you so much for joining us. I also request over here the stars of this amazing album, those who have made it super hit by just their presence. I request Siddharth Nigam to please join us on the stage, and along with him, the lady star. Everybody, put your round of applause and welcome her on the stage, Soumya Verma. Taaliyan bahut kam sunai hai. Come on, everybody, put your hands together. Please join us. I request the director of this album, Mr. Jay Parikh, to please join us on the stage. क्या बात है I believe we'll just give it a few minutes to come over. In the meanwhile, well, this gentleman over here needs no introduction, everybody. Siddharth Nigam is an Indian actor who works in Indian television and films. He is known for his role as young Sahir and Samar in Dhoom 3. He played young Mauryan Prince Ashoka in Colors TV, Ashoka Samrat, Prince Bindusar, in Star Plus Chandra Nandini, and Aladdin, I'm sure you cannot forget that, in Sony Sub's Aladdin, Naam Toh Suna Hoga. Can we have a round of applause for him, everyone? For all those who don't know, he is a national level gymnast and has won a gold medal in parallel bar and a silver medal in high bar at 58th National School Games in Pune. Quite impressive, Siddharth. So everybody, well, let me tell you that on Instagram, Siddharth has 9.8 million followers. Definitely hard work has been put into it. And he is a very active social media influencer. Everybody, please welcome Siddharth Nigam right here. And very beautiful over here, we have Soumya Verma, who's debuting with this amazing album. So we wish you all the best, guys, first of all. And to speak a few words about Qureshi Productions. Qureshi Productions is a production house which produces music videos, movies, short films, web series, an ongoing project to be released and announced very soon. Their last produced music video featured Jannat and Fezu as their leads, who rocked the nation totally. So today we bring to you the launch of our new music video, Mere Sanam, featuring Siddharth Nigam and Soumya Verma right here with us. I request over here, do we have our director, Mr. Jay Parikh? All right, no worries. Well, I also request over here to just update everybody. The singer, who is unfortunately not available with us today due to some reasons, Mr. Yasi Desai. Inke liye zordar taaliyan baje, everybody. The music has been given by Mr. Rahul Bhatt. Do we have you over here, Rahul? Mr. Rahul Bhatt. Okay. And the lyrics, jo is album ko diye hai, wo ek producer bhi hai. So he's also the producer of this album. Zordar taaliyan baje, Mr. Waseem Qureshi ke liye. Come on, everybody. And yes, ye taaliyan unko zarur pahunchegi, but due to some reason, he is not with us today. But thank you once again for the encouragement. In the meanwhile, can we have some more mics, please? All right, sir. सबसे पहले तो मैं यहाँ पे हमारे producer साहब से पूछना चाहूँगी कि sir आप मुझे बताइए कि इससे पहले आप लोगों ने produce किया था album with Jannat and Fezu, and now you have produced this album, the new one, the Mere Sanam, with Siddharth and Soumya. How was your experience? How did you feel? Nice. Really. How was it working with them? बहुत ही अच्छा लगा. Special है. ये song बहुत special है हमारे लिए. और दोनों की chemistry बहुत ही प्यारी भी है इसमें भी. और simple है.
That is so amazing. Thank you so much, sir. Can you pass the mic to Siddharth, please? Everybody clap for our producer, Sahab, over here. Thank you so much, sir. All right, Siddharth, and can you please pass the mic to Soumya? Thank you once again. Siddharth, मैं तो सिर्फ आपसे यही पूछना चाहूंगी, how was your experience working with our Ayub sir? कैसा लगा आपको? Well, definitely बहुत ही अच्छा experience था, बहुत ही अच्छी team है. और जब मैं शूट कर रहा था ये गाना, हमने एक दिन में शूट किया था. डेफिनेटली कितना प्लान शूट का आप कुछ समझ सकते हैं कि मेरे कम से कम 5 चेंजेस थे, सौम्या के इतने सारे चेंजेस थे, बट सब कुछ ऐसे फटाफट हुआ. एंड ऑल थैंक्स टू जय भाई आल्सो, जिन्होंने इसको पूरा डायरेक्ट किया. उनके बहुत ही अच्छा विजन, जो विजन था बहुत क्लियर था. एंड वसीम सर, आयुब भाई बहुत ही अच्छे हैं. मतलब शूट पे आई रिमेम्बर वसीम सर थे वहाँ पे, एंड उन्होंने पूरा शूट देखा एंड बहुत मोटिवेट किया. हमने बैठ के बहुत सारी बातें करी, उन्होंने कुछ अपनी ऐसी ऐसी स्टोरीज बताई जो वाकई मुझे कहीं ना कहीं बहुत इंस्पायर करी और मोटिवेट भी करी. तो बहुत ही अच्छा लगा उनसे मिल के. और ये गाना भी इतना अच्छा लिखा गया है, अगर आप उनके लिरिक्स वगैरह ध्यान से सुनेंगे देन यू विल अंडरस्टैंड द राइट इमोशंस. तो डेफिनेटली इस गाने को करके मुझे बहुत अच्छा लगा. एंड बिग बिग कंग्रेचुलेशंस टू द टीम आल्सो. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच एवरीवन. थैंक यू सो मच सिद्धार्थ. बट लास्ट बट नॉट लीस्ट, यू हैव टू टेल मी कि लोकेशन इतना बढ़िया है, कहां पे शूट हुआ है ये एग्जैक्टली? चंडीगढ़ इतनी प्यारी जगह है, वहां का छोटा छोटा लोकेशन बहुत अच्छा है, उसे अच्छे से दिखाया जाए तो डेफिनेटली जय भाई ने बहुत अच्छे से दिखाया है. हम लोग सरसों के खेत में जाकर शूट किए, सरसों का खेत था ना, वहां पे जाके हमने शूट किया. और बाइक सीन बहुत अच्छे हुए एंड प्रॉपर एक तो मैंशन टाइप का विला टाइप का था जो कि बुक किया गया था और वहाँ पे बहुत अच्छे से शूट किया गया. तो डेफिनेटली बहुत सारे लोकेशन थे और बहुत अच्छे से हमने लोकेशन का यूज किया. एंड आप सब ने देखे होगा म्यूजिक वीडियो में कितने अच्छे से दिख रहा है. एंड नो डाउट सौम्या इनका यू नो ये पहला प्रोजेक्ट है एंड शी हैज डन अ फैबुलस जॉब नो डाउट. एंड यार आई एम रियली हैप्पी. Then, Soumya, मैं आपसे कहना चाहूंगी कि यू आर डेफिनेटली लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल, वेरी क्यूट इन द फुल वीडियो बस कुछ ही देर में जो आपके सामने दिखने वाला है. यू आर लुकिंग वेरी अमेजिंग आई मस्ट से. कितना हार्ड वर्क आपको करना पड़ा? व्हाट होमवर्क डिड यू डू सिंस इट वाज योर डेब्यू? वेल वेल आई वुड से वंदेश सौम्या आई थिंक बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस में, नो डाउट बहुत ही ज्यादा इनके अंदर कॉन्फिडेंस है. एंड जब मैंने तो मुझे आई नर्वस तो मैंने यू नो क्वेश्चन बैक किया, यू आर नॉट नर्वस राइट बिकॉज़ यू आर वर्किंग विद अ प्रेशर. सो शी इज वेरी कॉन्फिडेंट. मजा आया शूट, पता ही नहीं चला कब खत्म हो गया, बस होते ही फन शूट था काफी. थैंक्स टू अनुप सर जो इन्होंने मुझे अपना इतना लाइक मेरे सनम सिद्धार्थ के साथ मौका दिया. फर्स्ट चांस, माय फर्स्ट डेब्यू, सो इट्स Like, all the best to you. It was really amazing. Lekin, I wish you all the best and we all wish you all the best because it's just a new beginning for you. So we hope to see more and more of you in the future. Thank so congratulations so once Thank again. So Let's go ahead with our function, everybody. Let's go ahead with the evening and let's have the cover reveal, everyone. So can we... बहुत ही यू नो कहीं ना कहीं अट्रैक्शन फील हुआ कि यार आई थिंक आई शुड नॉट मिस दिस सॉन्ग बिकॉज़ ये सॉन्ग अपने में एक बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है. एंड आई वुड से कि ऐसा सॉन्ग है जो जिसकी ना एक्सपायरी डेट नहीं है, ये चलता रहेगा लोग उसे प्यार देते रहेंगे और ये आगे बढ़ता रहेगा. आप खुद कितना रिलेट करते हैं द मोमेंट द वीडियो स्टार्ट? वो कहती है, आप कहते हैं कि जी दोस्त प्यार, आप हो मैं जो कहना चाह रहा हूँ आप तक पहुँच रहा हूँ? नहीं वेल मैं जब भी एक्ट करता हूँ किसी भी म्यूजिक वीडियो में या फिर मेरा कोई भी कैरेक्टर, तो आई ऑलवेज ट्राई कि मैं उस कैरेक्टर की जो यू नो उसका जो बैकग्राउंड है, उसका जो पास्ट है वो समझूं और उस हिसाब से एक्ट करूँ, ना कि मैं ये समझता हूँ कि मैं सिद्धार्थ निगम हूँ और मेरी जिंदगी में कभी ऐसा हुआ होगा इसलिए मैं इस तरह के एक्सप्रेशन दे रहा हूँ. डेफिनेटली नॉट. मैं हमेशा कैरेक्टर के यू नो बारे में सोचता हूँ कि अगर ये कैरेक्टर, अगर ये इंसान अगर इस फीलिंग्स में जाएगा या उसके साथ ऐसा फील या उसके साथ ऐसा कुछ होगा तो उसे कैसा फील होगा. कभी कभार ऐसा होता है कि आपको बहुत रोने का मन करता है बट कोई होता नहीं है कि आप उसके सामने जाके रो सकें. आपका कभी होता नहीं है? मेरा कभी नहीं हुआ और जब भी हुआ मेरी माँ हमेशा मेरे साथ थी. बहुत अगर स्पेस में लगता है सब कुछ, मैं वसीम से जानना चाहूंगा, बहुत अयूब साहब से जानना चाहूंगा कि बहुत इंटरेस्टिंग है सब कुछ जितना भी स्क्रीन पे नजर आता है और जो आज की यंगस्टर है, जो जनरेशन है, वो बहुत रिलेट करेंगे
आप कॉलेजेस को उठाने और क्या लगता है आपको कि एक टारगेटेड ऑडियंस के लिए बनाया गया है, हालांकि द सॉन्ग लुक्स रियली रियली गुड। कोई बात नहीं होता है। मैं फिर से पूछता हूँ आपसे, मैं आपसे ये जानना चाहता था कि जिस तरह का गाना आपने बनाया है वो मुझे लगता है कि यंगस्टर को बहुत अपील करेगा। आई होप सिद्धार्थ एंड सोम्या एग्री ऑन दिस ऑन दिस यू नो व्हाट आई एम सीइंग इन द मोमेंट। सोम्या तुम बताओ, कैन यू रिलेट? I'm not relate, but लगता है मुझे कि हाँ बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जैसे रिलेट करते होंगे, तो हमारी स्टोरी है वो बताएगी, उन्हें एक्सप्लेन करेगी, ये बताएगी लड़कियों को इतना कुछ करना पड़ता है लड़की का प्यार जीतने के लिए। सिद्धार्थ आपके भी अनगिनत दोस्त हैं, हम जानते हैं इंडस्ट्री से अनगिनत दोस्त। हाँ ऑफकोर्स यू हैव बंच ऑफ फ्रेंड्स इन द इंडस्ट्री, तो प्यार दोस्ती है? जी हाँ डेफिनेटली प्यार दोस्ती है, दोस्ती प्यार है। आप जितने भी दोस्त होते हैं आप उनसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, उनकी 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 रिस्पेक्ट करते हैं और कोशिश करते हैं कि जब भी वो मुसीबत में हो तो आप उनके साथ खड़े हो सकें, अगर वो गम में है तो उनके साथ गम बांट सकें, अगर वो खुश हैं तो उनके साथ उनकी खुशियाँ भी बांट सकें। आई थिंक दोस्ती इसीलिए ही होती है और इतनी अच्छी ये बॉन्ड बहुत अच्छा है दोस्ती। आपको लुक, आपके लुक को लेकर क्या बिलीफ था? बड़े मतलब मुझे लग रहा है आपकी हल्की हल्की सी बीयर्ड रखी गई है, जवान हो रहे हैं आप, मैच्योर करने की कोशिश करके जा रही है। व्हाट इज द यू नो ब्रीफ अबाउट लुक को लेकर, कितने लुक टेस्ट हुए कि हाँ यार इस पे जीरो डाउन करना है, ये लुक रहेगा? वेल मोस्टली जो लुक्स होते हैं वो मैं खुद से डिसाइड करता हूँ कि मेरी म्यूजिक वीडियो में क्या लुक होना चाहिए। जैसे कि मैं हमेशा डायरेक्टर के साथ बैठता हूँ बिफोर द शूट की सर प्लीज मुझे बताइए कि कैरेक्टर की डिमांड क्या है और स्टोरी की डिमांड क्या है, स्टार्ट टू एंड क्या इसका एक प्रोसेस होना चाहिए, कि एक ग्राफ होता है हर कैरेक्टर का, तो मैं वो सब चीजें यू नो पर्सनली जाके डायरेक्टर से पूछता हूँ कि सर मुझे प्लीज बताइए, सो दैट आई कैन यू नो टेल माई सेल्फ की ऐसी ऐसी चीजें हैं। और रही बात कैरेक्टर की, तो जब म्यूजिक वीडियो की ऐसी चीज है जहाँ पर आप एक कैरेक्टर पोर्ट्रे करते हैं बट ऑलों के लिए आप सिद्धार्थ निगम जैसे ही यू नो लोग देखते हैं, एंड तो हमेशा मैं कोशिश करता हूँ कि हर म्यूजिक वीडियो में मेरा लुक चेंज लगे, डिफरेंट लगे, ताकि हर म्यूजिक वीडियो में जब भी आप लोग देखें तो आपको कुछ अलग देखने को मिले, बीट एनीथिंग। सो मैं आप कुछ बोलना चाहेंगे? बहुत कम बोला आपसे, इतनी कोशिश करी एंकर ने आपसे बुलवाने की लेकिन आपने दो शब्दों में निपटा दिया। पूछिए कैसा एक्सपीरियंस था और कितना सही डेब्यू मानती है? इट इज योर डेब्यू, प्लीज मेक मी करेक्ट इफ आई एम रॉन्ग समवेयर। सिद्धार्थ इतना अच्छा गाना और इतना अच्छा प्रोडक्शन हाउस और इतनी यू नो प्रोडक्शन वैल्यू बहुत हाई लगी मेरे को जब मैं देख रहा था गाना, द प्रोडक्शन वैल्यू इज वेरी वेरी हाई। टेल अस हाउ इज योर एक्सपीरियंस? बहुत अच्छा, ऑफ कोर्स सिद्धार्थ सर मुझे मौका मिला काम करने का जस्ट बिकॉज़ ऑफ आयुब सर, और सॉन्ग मैंने अप्रोच किया, बस बातें की, सर को वीडियोज अपने सेंड किए और सर ने फाइनल किया। अब लक भगवान ब्लेसिंग थी, लक हो गया बस, और कुछ नहीं ज्यादा कुछ नहीं, बाकी बहुत मजा आया। आपने देखा एक बस सॉन्ग को बहुत सारा प्यार, तो मुझे प्यार दो, आगे बढ़ना है और दैट्स इट। थैंक यू। ओके सो माय क्वेश्चन इज लाइक व्हेन यू गॉट टू नो अबाउट लाइक यू आर गोइंग टू वर्क विद सिद्धार्थ, so you were nervous or you were excited to work? Not at all. What is that? I'm nervous. Me. Yeah, yeah. Okay, so मेरा next सवाल सिद्धार्थ सर से, जो पिक्चर फ्रेम में दिख रही है, the way she is looking at you is looking very good. आपको क्या कहना चाहते हो पिक्चर को लेके? मैंने ऐसे बोला कि मुझे ऐसा देखो जैसे तुमने कभी अपने बॉयफ्रेंड को देखा होगा, तो थोड़ा अच्छा इमोशन आएगा, पोस्टर में अच्छा लगेगा, तब आई थिंक इसने ऐसे देखा है मुझे। अयूब सर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ये गाने को लेके आपने ये दो दो कपल को क्यों चूज किया? एक्चुअली जब ये गाना लिखा जा रहा था, गाने के आपको अभी पता भी चल गया है कि एज अ प्रोड्यूसर हमारे वसीम साहब है, आप लोग उन्हें एज अ लिरिक्स राइटर भी जान पाएंगे, तो जब वो सॉन्ग लिखा गया सिद्धार्थ भाई को भेजा गया, तो जो उन्होंने बताया फर्स्ट टाइम के मोबाइल पे अच्छा नहीं लगा, स्पीकर पे ऐसा लगा, तो और सोमिया की जब वीडियोस देखी क्या कहते हैं एट्रैक्शंस वगैरह बढ़ा के भाई इन दोनों को लेते हैं और सॉन्ग कंप्लीट करते हैं, और डायरेक्टर साहब तो आए नहीं, डायरेक्टर साहब ने बहुत ही अच्छा सॉन्ग बनाया है, सिंपल एकदम सिंपलिसिटी दिखाई है बिल्कुल, इसमें कोई आर्टिफिशियल कोई चीज नहीं है, सिंपल लड़के का लुक दिया है, सिंपल लड़की का लुक दिया है,
और एक ही दिन में सारा शूट कंप्लीट किया है। ओके सो मैं एक स्टोरी बताने के लिए हम फिल्म में 2 से 3 घंटे लग जाते हैं एक स्टोरी बताने के लिए, पर एक गाने में 3 मिनट लगता है। तो सिद्धार्थ सर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ये एज एन एक्टर चैलेंजिंग रहता है या फिर मतलब हो जाता है ये? एज एन एक्टर इंटरेस्टिंग रहता है और कुछ नया सीखने को मिलता है। आई थिंक ये क्वेश्चन अगर आप किसी डायरेक्टर से पूछेंगे तो वो सही जवाब देंगे, बिकॉज डेफिनेटली डायरेक्टर के लिए ये चीज़ बहुत डिफिकल्ट हो जाती है कि इतने यू नो छोटे छोटे इमोशंस को सही तरीके से दिखाना होगी 3 से 4 मिनट में। तो ये आई थिंक हैट्स ऑफ डायरेक्टर्स जो इस बारे में सोचते हैं, ये काम उनके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है ना कि एक्टर्स के लिए। हमें जो बोला जाता है हम वो परफॉर्म करते हैं। सो डेफिनेटली जो हमारे डायरेक्टर्स हैं उनके लिए हमें तालियां बजानी चाहिए कि वो इतने अच्छे इमोशंस को 2 से 3 मिनट में दिखा देते हैं। सो खुर्शी जी मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आप इतने यंगस्टर में एंड यू आर प्रोड्यूसिंग दिस सॉन्ग, सो कितने ज्यादा एक्साइटेड हो आज के प्रोग्राम को लेंगे? बहुत ज्यादा एक्साइटेड। लाइक सॉन्ग जो है बार बार मन में घूमता रहता है। अगर आप 2 बार सॉन्ग सुनोगे उसके बाद बार बार मन में मेरे सनम बार बार वो दिमाग में घूमता रहता है। ओके सो अख्तर जी मैं आपसे जानना चाहूंगा ये दोनों की केमिस्ट्री कैसी लगी आपको? ये एकदम बिल्कुल अलग है, हटके है, नयापन है अपना है, और जो गाने के हिसाब से बिल्कुल सही है क्योंकि गाना बहुत ही अच्छा है और बहुत ही सादगी है। वर्ड भी बहुत सिंपल है जो लोगों को समझने में आसानी होती है। आज गाना वही चलती है जो लोगों को समझ में आए, आम पब्लिक को समझ में आए वही गाना हिट होती है। और थोड़ी बहुत ही अच्छी जोड़ी है और मैं दुआ करता हूँ कि गाना हिट हो, आप लोग की दुआ चाहिए हमें। थैंक यू सो मच गाइस, ऑल द बेस्ट फॉर योर सॉन्ग।